Myself, Dr. Gaurav Vadhwan, Assistant Professor, Department of Sociology, University of Rajasthan. Respected Chair, for the present year, and we do respect Professor Nagar sir. So, my person नहीं है कि जिज्ञासा भी है चिंता भी और नेवी नंदी ने वो उठाया भी है यूथ के ट्रांसफॉर्मेशन को लेकर यूथ का ट्रांसफॉर्मेशन कैसे किया जाए एक्चुअली जिस देश की 50% जनसंख्या को जो कि यूथ है वो 65% जो कि 35 से कम है उस देश की यूथ को 2 GB डाटा 5 GB डाटा डेली का फ्री दे दिया गया है तो उस यूथ की दशा और दिशा इधर जा रही है हम वक्त भी आप चर्चा कर रहे हैं आपके पहला इस पर हमें सोचने की जरूरत है क्योंकि एक फोकस खत्म हो गया है उनका अटेंशन खत्म हो गया है उस पर जरूरत है सेकेंड आपने हायर एजुकेशन की बात की कि हायर एजुकेशन जो है वो यूथ को किस तरह से मॉडिफाई कर रही है उसको आगे किस तरह से बढ़ा रही है एक्चुअली क्या जरूरी है कि हम उस हायर एजुकेशन के सिलेबस को क्या मॉडिफाई करें किस तरह से मॉडिफाई करें कि उन्हें जो आइडेंटिटी क्राइसिस है जो विविधता का संकट है उनका कि जॉब अपॉर्चुनिटीज नहीं है उन्हें आइडेंटिटी क्राइसिस है तो हम कैसे उसको डेवलप कर पाएंगे सिलेबस को कैसे डेवलप करें कि उन्हें जॉब अपॉर्चुनिटीज दी जाए तीसरा जो हम पसंद नहीं करते हैं अक्सर और पसंद रहता भी है और क्या हम गवर्नमेंट को गवर्नेंस को और जो भी पॉलिसीज बनाई जाती हैं उनकी नीति नियत और नियति पे क्यों पसंद नहीं उठा रहे क्यों वो यूथ क्या केवल वोट तक ही बन के रह गया वोट बैंक बन के रह गया मेरे पसंद भी है चिंता भी है सर क्या हम सर धन्यवाद धन्यवाद और दूसरा प्रश्न हम सारे प्रश्न ले लेंगे दूसरा मैं और पहले इसका उत्तर दे दो अपना परिचय दें संक्षिप्त में हो सके तो किससे आप Good afternoon to everybody. I am Dr. Imtiaz. I am working as assistant professor. Actually, I am from science background. I am working in Jammu Kashmir Higher Education Department as assistant professor. I have two views regarding the talk of Dr. Nanchan and Professor Rao. As they discussed about the youth, as we will see that youth is the backbone of any developed country. So, we academicians can play an important role as far as the direction of the youth is concerned. We can play an important role and this is the right pilot forum why now we are here, we have assembled, we have come from the different regions, different countries. So, we can discuss it. So, please sir, you just give us some views. How as an academician, what role we can play that our youth can take the right direction. And as far as the talk of the Professor Rao is concerned, he talked about the this overpopulation and simultaneously he talked about the green revolution where we are using chemical fertilizers which are becoming the poison for now. And at the end of the talk, of your talk, you talked about that we need to give moral education to the students in the class. As far as the overpopulation is concerned, I don't think that it is any particular solution as far as overpopulation is concerned. Sir, can you just give some things, can we point out some things which we can put it in the society so that this problem can be reversed in the near future? Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Next. Good afternoon. Dr. Dapadu. Government Women's College and Grant. My question is to the sir wearing blue blazer because I don't know name. No, sir, Hass. Hass. Yes, sir. You, sir, you talked about so many things which were introduced by the government. In judicial system for its betterment, several policies, several laws were enacted. But I think that India didn't invent anything of its own. All the laws, all the changes, all these policies which were introduced by the government in judicial system, they were invented. Say, for example, you talked about RTI. That was enacted by Sweden way back in 18th century. And it was introduced in India in 20th century. So this is the question. And my next question
Mr. Rao, sir, is privatization solution to all the problems? And if not, why government is backing privatization? Why government is actually putting in all the load about privatization and saying that public sector is dwindling day after day? These are the two questions. Thank you. Two more questions we want to take, please. Anybody else? Yeah, please. Please be brief. आप कोरिया से हैं जी? हाँ, ताइवान और कोरिया में रिसर्च के लिए इंसेंटिव है। इफ़ यू आर पब्लिश के पेपर इन ए वेरी गुड इम्पैक्ट डॉक्टर जनरल देन स्कॉलर एंड गाइड इज इंसेंटिवाइज। हमारे यहाँ एपीआई जो सिस्टम आया वो ऐसा आया कि अगर ये नहीं करोगे तो ये नहीं मिलेगा, दंड संहिता चलती है। आई थिंक कि अगर किसी चीज़ को आगे लाना है दैट शुड बी इंसेंटिवाइज, दैट शुड बी बेनिफिटेड फ्रॉम। अगर ऐसी कोई पॉलिसी है सर, पॉलिसी मेकिंग में, एकेडमिक्स में, या ऐसा कुछ हो सकता है तो उस पर प्रकाश करना है। एनीबडी एल्स वन मोर क्वेश्चन या फिर तो थैंक यू बिकॉज़ वी वांट बेटर हाफ ऑफ द एक्सपीरियंस। माय नेम इज कीर्ति पाटिल। मेरा क्वेश्चन हर्ष सर से भी है एंड राव सर से भी है। सर आपने कहा कि निर्भया रेप केस के बाद में विशाखा केस का भी आपने बताया बहुत सारे अमेंडमेंट्स हुए हैं, सर ने मॉडर्निटी की बात कही, बट उसके बाद में भी हमारे देश का जो क्राइम रेट है रेप केस वो ख़त्म नहीं हुआ, तो क्या मॉडर्निटी इतना ज़्यादा डाउन हो चुका है कि जो भी अमेंडमेंट हो रहे हैं, नए कानून बन रहे हैं, उनका इफेक्ट सोसाइटी पे नहीं पड़ रहा? तो सर इस बारे में जो भी आप कहें। Thank you. Thank you. So now I'll invite the speaker, maybe 1.5 minutes. So, Hasi, start. Whatever questions you want to take up. Thank you so much. Since it's a symposium, so questions should be entertained. So, first of all, the first question which was asked by the ma'am from assistant professor from SS Jain Subodh College, Jaipur. Ma'am has asked a very right question, which is in the mindset of one and all. So the lacuna lies in here. Where is the lacuna? The law is very stringent. The penalty is known to one and all. The person will either be imprisoned for life, or the person will be hanged till death, or lesser punishments according to the particular incident. Okay. But the lacuna is, then again, first of all, in our society, the person is punished on the basis of evidence. Before some days, we in the news listened about two convicts which were set free because of the lack of evidences. So that benefit of doubt, again, they were given. So the first thing is, the executive agencies should be trained to the optimum level, first of all. Our forensic science laboratories should be established, and no time should be lost in recording the evidences. proper sensitization, proper trainings of the executive agencies, first of all, because they are to execute the law. The public opinion, the pressure is there by the media, first of all, then the executive agencies has to work. Then the question of morality. Here, the law and morality, there is an argument between Hart and Fuller in our jurisprudence. There is a big debate in that regard. So I would like to cut short to that. When there is a law, and as rightly quoted by Austin, law is the command of sovereign backed by sanction. So law has to be followed, and if you do not follow that particular law, then there will be a sanction, that is a punishment. So basically what I want to say is executive agencies should be trained, people should be made more conscious, more aware about their rights, laws are up to the optimum level, the executive agencies have to work, the burdensome judiciary, overburdened judiciary should
new methods, like during the COVID time, online hearings were introduced. So that was a very good thing. Justice D.Y. Chandrachud is doing really good in that regard. So new technological advancement utilization should be done. Abhay command centers are there. Okay, we do have installed cameras in public places, public transports. We do see in roadways buses there are no cameras sometimes. So we should report it then and there. We should make the system more efficient. If a person is not doing his duty in a proper manner, we should point out then and there. Right based, right conscious based society is there, then the pressure, peer pressure will be there, and proper fast track codes, if they are designed, then they will be punished then and there without losing much important time. Right. Another question? There was one more question. Thank you. Thank you. I think whosoever asked anything, they appreciated me. There was no question for me, perhaps. Dr. Imtiaz, what he wanted to ask, the more he elaborated his question, that seemed to be my page. Question is how to attend. Can one word, can you help me? One anxiety. Privatization. I didn't speak on it. What do you want to know my viewpoint? Privatization is just like Kaleen said, putting cameras. एक चीटी अपना अच्छा काम कर रही थी, सो बहुत सारी चीटियों काम कर रही थी, दो तीन चीटियों ने मिलके अब बहुत से शिकायत की ये ठीक से नहीं कर रही, वहाँ एक मकोड़ा लाके था, मकोड़ा जो बात ओनली टू लुक कर रहा था जैसे आदमी वर्क कर, फिर उन सब ने मिलके कहा कि मकोड़ा यूजलेस, फिर एक हाबू लेके आया, ये प्राइवेटाइजेशन का रीजन है ना, कैमरा पुटिंग कैमरा इन द बस, कैमरा देयर, इसका मतलब वी ऑल आर शो. आई एम अगेन टेकिंग यू बैक टू द मॉरलिटी. देर वॉज नो लॉ, एंड इवन इफ देर वॉज एनी लॉ, दैट वॉज रियली लॉ फॉर समवन हु रियली नीडेड. नाउ एवरीबॉडी इज गर्डर्ड इन द लॉ. The more laws, the more acts, the more sub-acts. It means they want to, we all are under very close surveillance. Privatization is surveillance because we all are absconding from our moral duties. Hoga. Iska solution kya hai? Demoral. आप मुझे यहाँ छोड़ दो, आई विल ब्यूटीफुली परफॉर्म माई वर्क, नो कैमरा इज रिक्वायर्ड टू लुक एट मी एंड अरेस्ट माई मोशन व्हाट आई एम डूइंग. प्राइवेटाइजेशन सीम्स टू बी अ सॉल्यूशन टू गवर्नमेंट. मैंने गवर्नमेंट की भी बात नहीं की, गवर्नमेंट विल नॉट डू एनीथिंग एंड वी शुड नॉट लुक एट गवर्नमेंट बिकॉज दे आर द सिलेक्टेड इलेक्टेड पीपल फ्रॉम अस ओनली. इफ वी आर, आई एम सॉरी इफ आई एम रेजिंग वन फिंगर टू यू, देर आर थ्री फोर फिंगर्स टू अस मी. मैं चोर हूँ, आई एम ए इंडियन ह्यूमन बींग, आई एम ए सिटीजन. बहुत सारे कैमरा लगे हुए हैं क्योंकि मैं चोर. गवर्नमेंट इलेक्टेड पीपल, वो भी वी इमोरल पीपल, इलेक्टेड इमोरल पीपल, दे विल डेवलप इमोरल पॉलिसीज. दिस इज बिकॉज ऑफ दैट व्हाट आई फील. एक क्वेश्चन इधर से था, सोशियोलॉजिस्ट फ्रॉम डिपार्टमेंट ऑफ सोशियोलॉजी यूनिवर्सिटी ऑफ राजस्थान, माई अल्मा मैटर. Your question was youth and youth. Youth are for youth. Youth. आप, मैं आपको एक और सर, आपने 8 मिनट दिया लेकिन मैं क्या करूँ. आप यू रिक्वेस्ट कर चुके इफ ही इज एन बात में कर लेंगे है ना. तो यूथ सब कोई कहना ही जरूरी है. आप यू 20 years, Subhash Chandra Bose assured, give me blood, I will give you freedom.
मैं इतना बड़ा आदमी तो नहीं हूँ, नारका साहब की प्रेजेंस है। 20 ईयर्स में जनरेशन चेंज हो जाते हैं, 20 साल का आपका बेटा हो जाता है, बेटी हो जाती है, तनाव ऐसे नेक्स्ट जनरेशन, ऑन एन एवरेज एक साथ 3 जनरेशन रहती हैं। यदि आज से अपन का मतलब यहाँ स्टूडेंट और टीचर भी बैठे हैं, हर टीचर ये डिसाइड कर ले कि आई एम कमिटेड टू चेंज द यूथ। होगा प्रोफेसर, इन माई 25 ईयर्स ऑफ टीचिंग इन क्लासरूम आई नेवर कैरीड मोबाइल। अब टीचर्स ही मोबाइल पे वहाँ बात करेंगे, हेलो करेंगे, क्लासरूम से बाहर जाके बात करेंगे, वहीं व्हाट्सएप देखेंगे, वहीं रिसीव करेंगे बच्चों के साथ। बच्चे तो ऐप हैं, ऐप AWP वाला नहीं, APE मंकीज, या मंकीज दे विल डू, दे विल इमिटेट यू व्हाट माय सर इज डूइंग, दे विल डू द सेम थिंग। और मॉरली वी कैन नॉट कंप्लेन देम, वी कैन कम साइलेंट देम, पुट इट इनसाइड। मैं सिंगापुर में था, हर बच्चे के पास दे हैड स्मार्टर फोन्स, मेरे पास तो कोई था उसमें भी कीपैड वाला जैसा था, पता नहीं क्या मेरे पास नहीं था। आज के बच्चों के पास बहुत अच्छे सुंदर फोन है, हर एक मिनट में बाहर निकालते हैं, 5 मिनट में 5 बार फोन देख लिया, 6th बार आप पूछो क्या टाइम हुआ, फिर निकालेगा 6th बार, मतलब क्या देख स्क्रीन पे आपने, व्हाट यू हैव सीन ऑन द स्क्रीन। तो अपन को ही सर वही है सार गर्भित। मैं आपको एक एग्जांपल, वो राजनीति वाला भी दिया था, एक वर्कर ने कहा कि आपकी पार्टी इसलिए हारी कि लोगों ने वोट नहीं दिए। बहुत सिंपल सी बात है, बहुत ही सिंपल बात है, वी नीड टू टेक केयर ऑफ, वी नीड टू वॉटर आवर कल्चर, आवर ट्रेडिशन, आवर वैल्यूज, वी नीड टू बी अपराइट। थैंक यू वेरी मच। मैंने बात की थी बैलेंस की, और मेरे ख्याल से आप सभी लोग उससे सहमत भी होंगे, और केवल इसी बात को थोड़ा सा और ऐड ऑन करना चाहूँगा कि हमारा जो देश है कई चीज़ों में गर्व करने लायक है। बहुत सारे नेचुरल रिसोर्सेज पूरी दुनिया की कंपैरिजन में हम लोगों के पास में श्रेष्ठतम है। डेमोग्राफिक डिविडेंड की बात अगर अपन करें तो वो भी इंडिया के बहुत ही फेवर में जाता है। बात की जाती है कि इंडिया जो है वो युवाओं का देश है और आने वाले कई सालों तक ये रहने वाला है, तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से हम अपने लक्ष्यों को बहुत अच्छे तरीके से हासिल कर सकते हैं। ये बहुत ही खूबसूरत संविधान हम लोगों को मिला हुआ है, तो बस अब हमें समझना इसी बात को है कि हमारी ड्यूटीज़ क्या हैं, और हिपोक्रेसी जो है वो हमारे आचरण के अंदर नहीं हो तो शायद हम हमारे सपनों का भारत बनाने की स्थिति में होंगे, या जैसा भारत हम चाहते हैं वो भारत हम लोगों को मिलेगा। थैंक यू। Regarding youth, first of all, I want to say at the union level there is a policy paralysis regarding the youth policy. But you ask me that in the higher education, how higher education can help the youth? There is a concept that a community and campus, campus to the community, जो campus है उसको community के अंदर जाना चाहिए, और इसके अंदर टीचर का बहुत बड़ा रोल होता है। समस्या क्या है कि यूथ को टीचर फ्री छोड़ देते हैं उसके हाल पे। अगर उसको इंगेज रखते हैं, कम्युनिटी की क्या प्रॉब्लम है, सोसाइटी की क्या प्रॉब्लम है, इंटर्नशिप जैसे प्रोग्राम है कि एक क्लास, क्योंकि हमारे करिकुलम ही ऐसा नहीं है कि उस करिकुलम के अंदर अगर ऐसी चीज़ें डाल दी जाए तो वो इंगेज रहेगा, सोसाइटी की प्रॉब्लम समझेगा, और उसके बाद जब इंगेज रहेगा तो उसकी एक लाइबिलिटी क्रिएट हो जाती है एक चीज पे, ये जो फ्री होता है वो सबसे बड़ा इशू है। सोसाइटी के अंदर भी उसका कंट्रीब्यूशन एंश्योर हो जाएगा। अगर ऐसा पहले होता था, बीच में अब बिल्कुल नहीं होता। एक कुछ स्कीम है, जैसे मैं NSS स्कीम बताऊं, NSS वॉलंटियर एंड NCC वॉलंटियर इज एंटायरली डिफरेंट फ्रॉम द कॉमन स्टूडेंट, बिकॉज ही अटैच विद द कम्युनिटी एंड डूइंग द वर्क और सोशल वर्क इन द सोसाइटी। वन थिंग, अनदर थिंग इज दैट टीचर्स शुड क्रिएट लीडर्स, नॉट फॉलोअर्स। इफ दे क्रिएटिंग लीडर इन एवरी फील्ड मोटिवेट द स्टूडेंट्स, देन डेफिनेटली ही विल डू
वो सरकारी नौकरी के पीछे नहीं भागेगा, ही विल बी द एंटरप्रेन्योर, और एंटरप्रेन्योर के अंदर वो 5 लोगों को रोजगार देगा। आप सरकार के ऊपर, सरकारी नौकरी के ऊपर अगर आश्रित हो जाएंगे तो ऑब्वियस है मेरे को नौकरी नहीं मिली, पर ये एंटरप्रेन्योरशिप अगर आ जाएंगे, हमारी विडंबना तो ये रही कि हमारे इकोनॉमिक मॉडल को हमने अनऑर्गेनाइज सेक्टर कह दिया, जबकि हमारा इकोनॉमिक मॉडल तो यही था अनऑर्गेनाइज सेक्टर। अगर इस कॉन्सेप्ट को अगर टीचर्स यूथ को अगर समझाने में सक्षम होते हैं, मोटिवेट करते हैं, और जो अल्टीमेट लास्ट में जो मॉरलिटी है वो तो साथ रहती है, अच्छे साधन के लिए, अच्छे साधन के लिए साधन भी अच्छा होना चाहिए, अगर इस भावना के साथ चलते हैं, जगह रहना जरूरी है टीचर का, इसीलिए यूथ आगे बढ़ पाएगा। अदरवाइज ये ऐसे ही भीड़ में घूमता रहेगा। पॉलिसी पैरालिसिस है, उसका हम कुछ नहीं कर सकते, पर जो एकेडमिक इंस्टीट्यूशन है वो कम्युनिटी के साथ इसको जोड़ के उनका कम्युनिटी का ट्रांसफॉर्मेशन और इसके अंदर लीडरशिप क्वालिटी को इंकल्केट कर सकते हैं। मैं समझता हूँ कि आई गिव एन आंसर टू ऑल द क्वेश्चन। नाउ वी हैव सॉर्ट ऑफ आंसर। Hello. Yeah. So I think we had a very good discussion, and I would like to say that all these ideas are very important. You think over them, and basically, it's not that one idea is right or wrong. Every idea has its own value, and they create your mental, you can say, paradigm, and through that you can understand what should be the challenges in next generation. What should be the सोल्यूशन पर बहुत चैलेंज है। तो मैं सबको धन्यवाद देता हूँ, आप सब लोगों ने ध्यान से सुना और अच्छे से बात होती, शायद समय ज़्यादा होता, बड़े विद्वान लोग बैठे हैं, लेकिन हम यहीं पे अपने विराम देते हैं। धन्यवाद। Now I requested our one of organizing director to present our venerative keynote speakers with the memento as an expression of our gratitude. I would like